अस्सलाम वालेकुम। फिर सारे बस को लॉगिन अपनी साइड से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 10 मिनट का काम है और ये शुरू हो चुका है। अभी थोड़ा सा आपको साइट के बारे में विजिट कराता हूँ और जो चीज़ें इसमें हमने इंक्लूड की हुई हैं वो आपको बताता हूँ। ये असल में प्लॉट जो है वो सारा का सारा एक ही बंदे का है और उन्होंने हमें कहा कि हमें जो है 10 मरले सेपरेट करके दे दीजिए। तो वो हमने पहले अलग किया, जो उससे पहले बंदे ने किया था उसमें ज़रा प्रॉब्लम ये थी कि आप देख सकते हैं कि ये ज़रा स्ट्रेट नहीं है, ये एंगल जो है 90 डिग्री का नहीं है। इस वजह से उन्होंने इस तरह किया था कि ये लाइन भी टेढ़ी थी और जो वो लाइन थी वो भी इस तरफ टेढ़ी ले आए थे, जिस वजह से तमाम कमरे वगैरह टेढ़े पेढ़े आ चुके थे। फिर हमने ये किया कि जो बैक साइड है उसको स्ट्रेट किया। ये साइड हमारी लंबी आगे 78 समथिंग फुट आगे और ये जो है छोटी 58 या 56 समथिंग इस तरह की आई है।